ये हमारा सोनालिका आप लोग देख सकते हो 3 सिलेंडर इंजन 2005 मॉडल। जैसा कि आप लोगों ने देखा ये 2005 मॉडल है। अभी दिखाता हूँ कितने घंटे ये चल चुका है। तो ये देखिए 5122 घंटे ये चल चुका है अभी तक। और इसको हम मॉडिफाई करने वाले हैं। इसमें पहले लगाएंगे एंगल वाली यू पाइप पीछे, और यहाँ पे इसको हटा के जो स्टील का लगता है वो लगाएंगे। मेडगार्ड काले होंगे। और इसके ऊपर लगाएंगे फार्म ट्रैक इंडिकेटर। साइलेंसर करेंगे, स्टील का चैन करेंगे, चैन वाला स्टीयरिंग लगेगा। और इसमें अगले टायर लगेंगे जेसीबी वाले। बहुत ही धमाकेदार होने वाला है ये।